हेलो फ्रेंड्स, मैं श्याम सिंह मंडी हिमाचल से स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। और आज की इस नई वीडियो में बात करेंगे टाटा जेस्ट पेट्रोल के बारे में। रेवोल्ट्रॉन इंजन इस गाड़ी में, और गाड़ी पेट्रोल इंजन है। तो इस गाड़ी में जो बेसिकली प्रॉब्लम है, ये भाई साहब है, इनकी गाड़ी है, इन्होंने गाड़ी चेक कराई थी तो उन्होंने बताया था इस गाड़ी में स्टीयरिंग रैक की प्रॉब्लम है, स्टीयरिंग में से नॉइस आ रहा है। बट हम गाड़ी को फिर भी रन करेंगे और चेक करेंगे गाड़ी में एक्चुअली में वो प्रॉब्लम है कि नहीं है। तो किस तरीके से उस गाड़ी को उसकी प्रॉब्लम को डायग्नोस करेंगे वो आज की इस वीडियो में बताऊँगा। और ये भाई साहब हमारे पास बैजनाथ से आया है, इनका नाम सत्यान ठाकुर है। ये हमारी यूट्यूब वीडियो देख के आया है फर्स्ट टाइम, और ये हमारे सब्सक्राइबर भी हैं। तो सर आप हमारे पास आए हैं, कैसा एक्सपीरियंस रहेगा आपका हमारे साथ? तो आप देखेंगे कैसा एक्सपीरियंस ठीक रहेगा। है, ठीक है। लेकिन जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए, अच्छा, सबसे बड़ी बात वो है। प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए। प्रॉब्लम आपको 100% सॉल्व करके देंगे। इनकी हम गाड़ी की सबसे पहले टेस्ट ड्राइव करेंगे, गाड़ी में एक्चुअल प्रॉब्लम है कि नहीं है। तो सबसे पहले चलते हैं टेस्ट ड्राइव पे। गाड़ी की टेस्टिंग के लिए हम ऑन रोड आ चुके हैं और गाड़ी को मैं चेक कर रहा हूँ। अगर बिल्कुल प्लेन रोड पे चलाते हैं, बिल्कुल साफ़ रोड पे चलाते हैं तो गाड़ी में ऐसी कोई आवाज़ नहीं आ रही है। बट गाड़ी को जैसे ही कच्चे में डालते हैं, रफ रोड में गाड़ी को ड्राइव करते हैं, तो गाड़ी में आप सुन सकते हैं, महसूस कर सकते हैं थोड़ी आवाज़ सुना दो। तो लेफ़्ट साइड से गाड़ी में आवाज़ आ रही है। सर यही आवाज़ है ना? आवाज़ यही है ना? यही है ना? तो इस गाड़ी में जो लेफ्ट साइड से आवाज़ आ रही है, तो अब हम गाड़ी को लिफ्ट अप करेंगे और चेक करेंगे एक्चुअल में आवाज़ किस चीज़ की है, और इस आवाज़ को हम सॉर्ट आउट करेंगे। कौन सा पार्ट इसमें ख़राब है, कौन सा इसमें रिपेयर लायक है। तो मिलते हैं वर्कशॉप पे। अब गाड़ी में जो एक्चुअल प्रॉब्लम है आपको वो भी बता देता हूँ। तो गाड़ी के ये फुट मैट है लेफ़्ट साइड का, आप देख सकते हैं। और अब मैं स्टीयरिंग को लेफ़्ट राइट मूव करूँगा तो आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं, एक डक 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 की आवाज़ आ रही है। इस तरीके से मूव करने पे तो ये आवाज़ जब गाड़ी चलती है तो वो और ज़्यादा आती है। सस्पेंशन की फिटिंग मैंने खोल दी है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे इसका स्टीयरिंग एंड है, इसका भी जो बूट होता है वो भी फट चुका है। और ये जो बॉल जॉइंट होता है ये भी काफ़ी लूज हो चुका है। ये इसकी लिंक रोड है, ये थोड़ी अच्छी कंडीशन में है। और इसका ये लोअर बॉल जॉइंट होता है, ये टाइट है लेकिन इसका बूट फट चुका है, आप देख सकते हैं। और ये हम राइट साइड में जा रहे हैं, तो राइट साइड में जो स्टीयरिंग एंड है इसका बूट फट चुका है, और इसका जो स्टीयरिंग एंड है ये भी ख़राब हो चुका है। लिंक रोड अच्छी कंडीशन में है, और ये इसका लोअर बॉल जॉइंट है। तो एक्चुअली जो प्रॉब्लम मैंने नोटिस की है वो उसके स्टीयरिंग रैक में है। यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं इसमें जो प्ले है ये हिल रहा है अपनी जगह से, इसका जो बुश है वो काफ़ी लूज हो चुका है। तो आप देख सकते हैं जो उसकी स्टीयरिंग रैक की रॉड है वो काफ़ी हिल रही है। आवाज़ तो शायद नहीं महसूस हो पाएगी। तो अब नेक्स्ट स्टेप में मैं इसकी जो चेसिस होती है इसको यहाँ से रिमूव करूँगा, और स्टीयरिंग असेंबली को हम उतारेंगे गाड़ी से नीचे। और किस तरीके से इस गाड़ी का जो स्टीयरिंग असेंबली है वो चेंज कर सकते हैं हम, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। जब भी स्टीयरिंग असेंबली खोलते हैं और उसके बाद फिट करने के बाद गाड़ी लेफ़्ट राइट मूव करती है। स्टीयरिंग का सेंटर किस तरीके से रखेंगे आज आपको मैं देसी फार्मूला बताऊंगा। इसमें मैं कोई भी स्कैनर लगाऊंगा, बिना स्कैनर से किस तरीके से इसका स्टीयरिंग जो है सेंटर करेंगे हम। तो सबसे पहले गाड़ी की जो चेसिस होती है लोअर फ्रेम, इसको हम रिमूव करेंगे। चेसिस रिमूव करने से पहले मैंने इसका जो स्टीयरिंग है सेंटर में ले दिया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल सेंटर है। और जो इसके टायर होते हैं आप देख सकते हैं, इसको मैंने सेंटर में ला दिया है। और उसके बाद जो ये पिनियन का नट होता है ये मैंने रिमूव कर दिया है यहाँ से, आप देख सकते हैं।
उसके बाद इसकी जो इग्निशन की है इसको मैं ऑफ़ कर दूंगा और स्टीयरिंग को लॉक कर दूंगा मैं, ताकि ये इधर उधर मूव ना आए। तो आप देख सकते हैं स्टीयरिंग लॉक हो चुका है, ये बिल्कुल सेंटर में लॉक हुआ है। तो नेक्स्ट स्टेप में मैं इसकी जो ये आई शाफ्ट होती है, आई शाफ्ट को स्टीयरिंग से रिमूव कर दूंगा इस तरीके से। ये आप देख सकते हैं मैंने रिमूव कर दिया है। और इसके बाद मैं गाड़ी को लिफ्ट अप करूंगा और लिफ्ट अप करने के बाद इसकी जो चैसिस है उसको रिमूव कर दूंगा। गाड़ी लिफ्ट अप हो चुकी है। अब इसके जो स्टीयरिंग एंड का नट है इसको मैं रिमूव कर रहा हूँ। ये एंड यहाँ से रिमूव हो गया और जो बॉल जॉइंट है इसको भी यहाँ से रिमूव करूँगा। और मैंने इसका सलेंसर भी यहाँ से रिमूव कर दिया है, आप देख सकते हैं। और ये सी माउंटिंग का जो बोल्ट होता है इसको भी मैंने रिमूव कर दिया है। अब इसके नीचे मैं जैक लगाऊंगा और इसके जो 4 बोल्ट होते हैं 18 नंबर के, इसको मैं यहाँ से रिमूव करूँगा और इसकी जो फ्रेम है पूरी बाहर निकल जाएगी इजीली। तो बोल्ट इससे काफ़ी टाइट होते हैं चैसिस के, और फ्रेम के अंदर कुछ पानी भी घुसा होता है। अब इस बोल्ट के अंदर भी पानी घुसा है। आप ओ देखो, वो निकला पानी। तो ये अंडर चैसिस के अंदर पानी घुसा होता है। बोल्ट दिखाओ जी। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर कितना रस्टी हो चुका है बोल्ट। तो ये जितने बोल्ट हैं इनको हम क्लीन करेंगे। ले भैया तेल में डाल देना इसको। तो जो फ्रेम के नट सारे लूज हो चुके हैं, अब इसको नीचे को उतारेंगे हम। उतार दो, कुछ नहीं है इसमें, आराम से आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं इसकी जितनी भी चैसिस की फिटमेंट थी सारी हमने खोल दी थी और चैसी इजीली बाहर आ रही है इस चेक की हेल्प से। तो अब इसको उठा के हम नीचे रख देंगे और जो प्ले है वो भी आपको चेक कराता हूँ मैं। तो ये इसका स्टीयरिंग रैक है। तो इसमें जो प्ले थी आप देख सकते हैं। मैं आवाज़ सुनाने की कोशिश करूँगा आपको। यहाँ पे इसमें प्ले है, ये अप डाउन कर रहा है। तो इस स्टीयरिंग असेंबली को हम यहाँ से रिमूव करेंगे। इसमें 2 बोल्ट होते हैं। तो इस स्टीयरिंग असेंबली को हम कम्प्लीटली चेंज कर रहे हैं। स्टीयरिंग असेंबली मैंने चैसिस से रिमूव कर दिया है और इसके हम जंपिंग रोड के बुश भी चेंज कर रहे हैं, ये भी ख़राब थे। और जो मैं इसमें पार्ट यूज़ कर रहा हूँ ये टाटा का है, आप देख सकते हैं। और ये इसका पार्ट नंबर है बुश का। और इस तरीके से इसके जनरल बुश होते हैं टाटा के, जंपिंग रोड के बुश। और ये इसकी स्टीयरिंग असेंबली है जो हम इसमें यूज़ कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये बॉश कंपनी की है, आप देख सकते हैं। और जो डब्बे में पैक हुई है ओके आई है, ये सोना महिंद्रा कंपनी की है, आप देख सकते हैं। और इसका जो MRP है ये है 12,000। और किस तरीके से इसको हम रखेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो इसका जो डस्ट बूट होता है पुरानी स्टीयरिंग असेंबली का वो यही लगेगा। और आप देख सकते हैं जो इसका कट है इसके बराबर पुराने के हिसाब से मैंने नए का कट रख दिया है। और यहाँ पे होल दोनों मैच कर दिए हैं अलाइनमेंट के लिए मैंने। और इसके बाद ये जो एंड है इसमें फ़र्क आ रहा है, तो इसको भी मैं लूज़ करके इसके बराबर कर दूँगा इस तरीके से। तो ये यहाँ पे आ जाएगा, बाकी अलाइनमेंट में ओके हो जाएगा काम। और इस साइड से भी मैं इसी तरीके से सेट कर दूँगा, आप देख सकते हैं ये भी छोटा हो रहा है। अब मैं स्टीयरिंग असेंबली को चैसी में फ़िट कर दूँगा। स्टीयरिंग असेंबली आप देख सकते हैं मैंने फ़िट कर दिया है। और ये इसका छोटा सा लॉक होता है, इसको हम इस तरीके से यहाँ पे लगा देंगे। एक कट लगा होता है छोटा सा इसमें, और यहाँ पे इस साइड का कट होता है इसका लगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे इस तरीके से इसको मैं रख दूँगा, ये इजीली फिट हो चुका है। और उसके बाद इसको इस तरीके से फिट कर देना। तो ये स्टीयरिंग असेंबली हमारी कम्प्लीटली फिट हो चुकी है इसमें चैसिस में। अब इस चैसिस को हम गाड़ी में फिट करेंगे।
चैसिस हमने गाड़ी में फिट कर दिया है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे हमने लोअर बॉल जॉइंट एंड उंड जितने भी यहाँ पे हमने अरेंजमेंट खोले थे सारे कम्प्लीटली फिट कर दिया है गाड़ी में। और गाड़ी के टायर भी हमने कम्प्लीटली फिट कर दिया है और सलेंसर माउंटिंग मतलब जितना भी काम था नीचे का सारा कंप्लीट हो चुका है। अब गाड़ी को हम लिफ्ट डाउन करेंगे और उसके बाद बताता हूँ मैं क्या करना है। गाड़ी लिफ्ट डाउन हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और जो टायर है ये तकरीबन सीधा ही है। अब मैं कैबिन के अंदर जाऊंगा। कैबिन के अंदर आप देख सकते हैं जो स्टीयरिंग व्हील है बिल्कुल सीधा ही है अभी तक। और इसके बाद मैं जो इसकी ये आई शाफ्ट है इसको मैं इस पिनियन के साथ फिट कर दूंगा। तो आप देख सकते हैं क्रॉस मैंने इसमें फिट कर दिया है और अब इसका बोल्ट लगा के इसको मैं यहाँ पे टाइट कर दूंगा इजीली। तो इसमें T45 का नट लगता है बोल्ट, इसको मैं टाइट कर दूंगा। कैबिन के अंदर स्टीयरिंग व्हील बिल्कुल सीधा फिट कर दिया हमने। अब इसकी अलाइनमेंट करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने जो ये धागा लगा दिया हुआ है ये देसी फार्मूला है, बता रहा हूँ आपको। तो इसमें अब देख सकते हैं आप कितना फ़र्क है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा थोड़ा डीपली से। ये आप देख सकते हैं ये धागा यहाँ पे टच हो रहा है अगली वाली साइड और पीछे वाली साइड टच नहीं हो रहा है। तो इसको हम अलाइनमेंट करेंगे। पहली साइड चलते हैं, आ जाओ पहली साइड आ जाओ। तो आप देख सकते हैं ये लेफ़्ट साइड में भी इतना फ़र्क है। तो इसकी हम अलाइनमेंट करेंगे और जो टायर है पीछे से बाहर निकलेंगे उसको हम निकाल देंगे। तो आप अब देख सकते हैं हमने जो इसकी अलाइनमेंट है बिल्कुल ओके कर दी है। तो यहाँ पे देखो धागा बिल्कुल जीरो हो चुका है और यहाँ पे भी जीरो हो चुका है। पहले इसमें कितना फ़र्क था। तो ये लेफ़्ट साइड का टायर है। अब हम राइट साइड चलते हैं। तो ये देखो राइट साइड है, यहाँ पे धागा बिल्कुल जीरो हो चुका है और यहाँ पे बिल्कुल जीरो हो चुका है। तो इस तरीके से हम मैनुअली स्टीयरिंग सेट करते हैं गाड़ी का सेंटर में रख के। अब हम गाड़ी को लिफ्ट डाउन करेंगे और उसके बाद टेस्ट ड्राइव लेंगे गाड़ी की हम। तो गाड़ी हमारी फाइनल हो चुकी है। अब हम गाड़ी को टेस्ट कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं स्टीयरिंग छोड़ दिया मैंने और गाड़ी बिल्कुल सीधी जा रही है। गाड़ी में कोई ऐसा फ़र्क नहीं है कि गाड़ी लेफ़्ट मूव कर रही है या फिर राइट मूव कर रही है, क्योंकि काफ़ी जो भी इलेक्ट्रिकल स्टीयरिंग होते हैं EPS स्टीयरिंग होते हैं इलेक्ट्रिकल पावर स्टीयरिंग, उनमें ऐसी प्रॉब्लम आती है। अभी स्टीयरिंग हमने फिट किया, कभी गाड़ी लेफ़्ट को मूव कर रही है कभी राइट को मूव कर रही है। तो उसके चक्कर में स्टीयरिंग व्हील खोलना पड़ता है। कुछ गाड़ियों में यहाँ पे एयर बैग लगा होता है, इधर दिखाओ जी, यहाँ पे एयर बैग लगा होता है तभी उसको खोलने की दिक्कत आती है। तो काफ़ी ज़्यादा नाजायज़ फिटिंग खुल जाती है। तो उसी रोड पे आए हैं अब, आप देख सकते हैं। और गाड़ी में कोई आवाज़ नहीं है अब। सर गाड़ी में आवाज़ लग रही है आपको? नहीं, बिल्कुल आवाज़ नहीं है। बिल्कुल आवाज़ नहीं है। अभी तो मैं गाड़ी को टेस्ट ड्राइव कर रहा हूँ, अभी सर भी गाड़ी को टेस्ट ड्राइव करेंगे। जी फोरमैन जी, आवाज़ तो नहीं आ रही? नहीं, बिल्कुल ओके है, बिल्कुल स्मूथ होगी गाड़ी। चलो अच्छी बात है। तो अब मैं कनेक्टर सीट में बैठ चुका हूँ और जो गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं वो गाड़ी के ओनर ही हैं। और अब गाड़ी को ये चेक करेंगे गाड़ी में प्रॉब्लम तो नहीं है और हमारे को रिव्यू भी देंगे ये गाड़ी में जो काम हमने किया है क्या वो काम अच्छा हुआ है। इतनी दूर से ये हमारे पास आए हैं। सर गाड़ी में साउंड तो नहीं लग रहा आपको? नहीं सर, बहुत ज़्यादा स्मूथ हो गई है। स्मूथ होगी गाड़ी? बिल्कुल कोई इशू नहीं है। पहले वो खड़खड़ की आवाज़ आती थी अच्छा। लेफ्ट साइड से, अब कोई ऐसी आवाज़ नहीं है। बिल्कुल स्मूथ चल रही है। मैं गड्ढे में लेके जा रहा हूँ, जानबूझ के गड्ढे में लेके जा रहा हूँ, फिर भी कोई ऐसी आवाज़ है ही नहीं। बिल्कुल जैसे पहले आती थी कोई आवाज़ नहीं है। और जैसे मैं यहाँ पे लेके गया ठड़ ठड़ की आवाज़ आती थी, बिल्कुल स्मूथ निकल रही है। कोई ठक पक की कोई साउंड नहीं है। ऑलरेडी इस रोड का काम चला हुआ है कंस्ट्रक्शन का, आप देख सकते हैं। यहाँ पे कटाई यहाँ पे पहले बहुत ज़्यादा आती थी आवाज़, जैसे ये गड्ढे में गई बहुत ज़्यादा आवाज़ आई है। अब भी बिल्कुल स्मूथ है। स्मूथ है गाड़ी। तो हम गाड़ी की टेस्ट ड्राइव लेंगे और मिलते हैं आपको वर्कशॉप पे। अब तो गाड़ी हमने टाटा जेस्ट बिल्कुल फाइनल कर दिया है और गाड़ी में जो सस्पेंशन में नॉइस था वो भी हमने सॉर्टेड कर दिया है। पहले हमने नॉइस को डायग्नोस किया
और उसके बाद जो प्रॉब्लम थी उसको मैंने सॉर्ट आउट किया और गाड़ी की टेस्ट ड्राइव हमने करा दिया है। सर को भी हमने टेस्ट ड्राइव करा दिया है और हमने भी टेस्ट ड्राइव कर लिया है। तो हम सर से हम जानेंगे जो हमने काम किया है वो काम कैसा हुआ है। तो सर बताएं। बहुत बढ़िया काम हुआ है, मैंने टेस्ट ड्राइव किया, बिल्कुल अच्छा। टेस्ट ड्राइव किया, बहुत बढ़िया, जैसा मैंने सुना था, मतलब यूट्यूब में देखा था, सेम वैसा बढ़िया काम हुआ है। कोई मतलब दिक्कत रही नहीं है। जो स्टीयरिंग की आवाज़ कर रहा था, मतलब कच्चे में जाने पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी, लेकिन ऐसी अब कोई दिक्कत नहीं है। बहुत ही बढ़िया काम करके दिया है। सबसे पहले तो इन्होंने चाय पिलाई आते ही बहुत बढ़िया, मज़ा आ गया। मतलब चाय मैं पीता नहीं हूँ, लेकिन इन्होंने जो चाय पिलाई है बहुत ही बढ़िया। उसके बाद जो काम हुआ है पूरा तसल्ली बख्श काम हुआ है। तो मैं तो रिकमेंड करता हूँ कि इनके पास आएँ और कोई भी प्रॉब्लम हो, कैसी भी गाड़ी हो, ये करके देंगे। बहुत बढ़िया से काम करके दिया है। तो आप बिल्कुल काम से बिल्कुल सेटिस्फाइड हो? बिल्कुल बिल्कुल ओके। बिल्कुल, बहुत। तो इनका बहुत ज़्यादा धन्यवाद हूँ मैं, जो इतनी दूर से हमारे पास कम से कम को आई थिंक 120 किलोमीटर होएगा सर। नहीं इतना तो नहीं है, यही कोई 70 किलोमीटर, 70-80 किलोमीटर दूर से आए हैं हमारे पास। हमारी यूट्यूब वीडियो देख के आए हैं, हमारे सब्सक्राइबर हैं और यूट्यूब के थ्रू हमारे फर्स्ट सब्सक्राइबर आए हैं। ये सत्यान ठाकुर थे, जिनकी हमने गाड़ी के ऊपर काम किया। तो आशा करता हूँ आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और कमेंट जरूर किया करें, शेयर भी जरूर किया करें। और तब तक के लिए देखते रहिए श्याम सिंह कार टेक्नोलॉजी।